हेलो गाइस, मेरा नाम है गौरव। आप देख रहे हैं जीएच ब्रदर्स का चैनल। तो चलिए काम की बात करते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है कि जो हमारी एक्टिवा स्कूटी होती है 3G, 4G या 5G या बेसिकली कोई भी स्कूटी जिसमें ऐसा सॉकर होता है, वैसे ऐसे सॉकर हमें सिर्फ एक्टिवा में ही देखने को मिलते हैं। बाकियों में तो आजकल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आ गए हैं। तो इसमें हमें क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि इसके जो बुश होते हैं वो बार बार घिस जाते हैं और इरिटेटिंग नॉइज़ क्रिएट करने लगते हैं। बट एवरी टाइम इट्स नॉट द सेम केस। अगर आपका सॉकेट ठीक है लेकिन फिर भी आपको इरिटेटिंग नॉइज़ेस आती हैं तो आपका प्रॉब्लम यहाँ हो सकता है। देखिए यहाँ ये जो कॉम्बी ब्रेक का सिस्टम होता है, जब हम स्कूटी चलाते हैं तो रोड्स पे ये वाइब्रेट करने लगते हैं, जैसे कि ये साउंड इरिटेटिंग नॉइज़ क्रिएट कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो इसे सॉल्व करने के लिए हमें चाहिए होगा एक रबर बैंड। जी हाँ, एक सिंपल रबर बैंड। चलिए लगाते हैं हम इसे आप टाइट से लगाएं ताकि ये प्रॉब्लम ना करें। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसे लगा लिया है। तो अभी मैं इसे आपको सुना के दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं इसे उसी फोर्स के साथ वाइब्रेट कर रहा हूँ, मगर ये साउंड क्रिएट नहीं कर रहे हैं। तो गाइस, अगर आपको भी ऐसे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो आप इस सॉल्यूशन को ट्राई करके देखें और मुझे पूरा विश्वास है कि आपका भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।